हेलो व्यूअर्स, वेलकम टू यूट्यूब चैनल। हेयर ड्रायर के साथ अनोखे इस्तेमाल। हेयर ड्रायर न केवल बालों को सुखाने में प्रयोग किया जाता है, बल्कि इसका इस्तेमाल घरों में कई तरह के काम भी होते हैं। जी हाँ, अब अगर कोई कहे कि हेयर ड्रायर का रोज़ाना प्रयोग बालों के लिए नुकसानदायक है तो घबराइए मत। आज हम आपको बताएंगे हेयर ड्रायर के कुछ ऐसे अनोखे प्रयोग जो आपने कभी सोचा भी नहीं होगा। हेयर ड्रायर के अनोखे इस्तेमाल। पहला, दाग सुखाएं। मान लीजिए कि आप किसी पार्टी में जाने के लिए निकल रही हैं और गलती से आपके ऊपर कॉफ़ी या चाय गिर गई, तो आप क्या करेंगी? आपके पास इतना समय नहीं है कि आप अपनी ड्रेस बदलें, इसीलिए अगर ऐसा हो जाए तो जल्दी से कॉफ़ी के दाग को छुड़ाइए और अपने हेयर ड्रायर से ब्लो ड्रायर कीजिए। इससे आपका कपड़ा जल्दी सूखेगा और समय भी नहीं लगेगा। दूसरा, जब कपड़े धोने का मन ना करें, ज़्यादा कपड़े और चादरें धोने से उनका रंग उड़ जाता है। अगर चादर पर दाग लग जाए तो उसे पूरी चादर धोने की बजाय केवल उस दाग को साफ करें और उसके बाद फिर से ड्रायर की मदद से चादर को सुखा लें। इससे चादर का रंग भी नहीं उड़ेगा और सर्फ भी बचत होगी। गीली दीवार को सुखाएं। अगर बहुत तेज़ बारिश हो रही है और उससे आपकी दीवार ख़राब हो जाए तो हेयर ड्रायर की मदद से उसे सुखा लें। गीली दीवार होने से पेंट निकलना शुरू होता है, इसीलिए इस महत्वपूर्ण ड्रायर को यूज़ करना ना भूलें। चौथा, नेल पॉलिश सुखाएं। आप तो जानती ही हैं कि नेल पॉलिश को सुखाने में कितना समय बर्बाद होता है। इसके अलावा कोई भी सामान छूने से नेल पॉलिश ख़राब भी हो जाती है, इसीलिए नेल पॉलिश को झटपट सुखाने के लिए आप ड्रायर का प्रयोग कर सकती हैं। पांचवा, प्राइस टैग हटाएं। अगर आपकी शादी में आपको कोई कीमती तोहफा मिला है और उस पर स्टिकर लगा हुआ है जो उसकी शोभा बिगाड़ रहा है, तो उस स्टिकर या प्राइस टैग पर केवल 5 मिनट के लिए ब्लो ड्रायर करें और फिर देखें कि वे टैग कैसे झटके से निकल जाता है। छठवां, गीले मोबाइल को बचाएं। अगर आपका मोबाइल गलती से पानी या टॉयलेट में गिर गया तो उसकी बैटरी को आप हेयर ड्रायर की मदद से सुखा सकते हैं। इससे बैटरी को बिल्कुल भी नुकसान नहीं पहुंचेगा। सातवां, मोम को छुड़ाएं। अगर आपकी टेबल पर बहुत सारी मोम गिरी है और वह बेरहमी से चिपक गई है तो उसे ड्रायर से छुड़ाइए। अगर आप मोम को अपने नाखूनों से छुड़ाएंगी तो वह निशान छोड़ जाएगा, इसीलिए ड्रायर से मोम पर हवा कीजिए जिससे वे हल्की हो जाए और धीरे धीरे मोम को निकाल लीजिए। आप इसे ज़रूर ट्राई कीजिए। थैंक्स फॉर वॉचिंग आवर वीडियो। प्लीज़ लाइक एंड सब्सक्राइब आवर चैनल। थैंक यू। बाय।